एक छोटे से गांव में मोनू नाम का एक नन्हा लड़का रहता था। उसे सुबह सुबह उठकर बगीचे में टहलना बहुत पसंद था। एक दिन उसने देखा कि एक छोटी चिड़िया जमीन पर बैठी थी और उड़ नहीं पा रही थी। मोनू ने धीरे से उसे उठाया और पास के पेड़ की छाया में रख दिया। उसने घर से थोड़ा पानी और कुछ दाने लाकर चिड़िया को दिए। कुछ देर बाद चिड़िया ठीक हो गई और खुशी खुशी उड़ गई। मोनू बहुत खुश हुआ। अगले दिन वही चिड़िया अपने साथ कई रंग बिरंगे पंख लेकर आई और मोनू के आंगन में गिरा गई। मोनू समझ गया कि दया और मदद का फल